अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दी होंडा सेंटर देखने और सुनने वाले तमाम व्यूअर्स को खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी बहुत ही मज़ेदार वीडियो और शॉर्ट सी वीडियो है। होंडा सिटी 2006 मॉडल है हमारे पास खड़ी। सबसे पहले हम इसको स्कैन कर लेते हैं। बंदे का जो फॉल्ट है वो मैं आपको बताता चलूँ। जो हमारे पास कस्टमर गाड़ी लेके आए हैं, उनका कहना ये है कि ये चलते चलते बंद हो जाती है और मिस फायर करती है। मीन्स के जिस तरह पटाखा मारती है या ब्लास्ट होता है, प्लग शॉर्ट हो जाए तो उस टाइप का ये साउंड देती है। तो आज हम इसको पहले चेक कर लेते हैं भाई मसला क्या आ रहा है। तो मैं आपको बताता चलूँ, अब तो स्कैनर लगा हुआ है। इससे पहले मैं इसका फ़ॉल्ट चेक कर चुका था। क्रैंक सेंसर का फ़ॉल्ट है जो कि अभी आपको नज़र भी आया है। तो हमने इसका क्रैंक सेंसर बाहर निकाल लिया है। वीडियो लंबी करने से मैंने बचाई है। तो क्रैंक सेंसर का कोड था, हम क्रैंक सेंसर को इसको क्लियर करते हैं। क्रैंक सेंसर लो वोल्टेज का जब भी कोड होगा, हमेशा याद रखें आपकी कनेक्शन लूज़ है या फिर आपकी कोई तार ब्रेक है। अगर क्रैंक सेंसर माल फंक्शन का कोड है, इट्स मीन कि आपका क्रैंक सेंसर जो है वो शॉर्ट है। तो हम क्रैंक सेंसर अभी नया लगाएंगे इसको, और उसके बाद क्रैंक सेंसर की वैल्यूज़ चेक करेंगे। और ये जो फॉल्ट आता है ये क्रैंक सेंसर का ही होता है, गाड़ी का बंद हो जाना गर्म हो के, या फिर पटाखे मारना। ये होंडा में क्रैंक सेंसर का ही फॉल्ट आता है। सुबह के टाइम लंबी स्टार्टिंग होना, ये क्रैंक सेंसर का फॉल्ट होता है। लाजमी नहीं है कि हर गाड़ी में क्रैंक सेंसर का हो। जिस तरह आपके पास 4 या 5 मॉडल गाड़ी है उसमें केम सेंसर का फॉल्ट आता है। 100% केम सेंसर का फॉल्ट आता है। टीडीसी का कोड है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सिविक के भी बारे में बताऊँगा। तो जी हम स्कैनर पे जाके इसको चेक कर रहे हैं। असल एक्चुअली मैं मोबाइल मेरा नज़दीक है, जिस वजह से ना वो ब्लर हो रही है डिस्प्ले। अभी आपको क्लियर नज़र आएगी। तो क्रैंक सेंसर इसका बिल्कुल काम कर रहा है जी। ये भी आपको नज़र आ रहा है। क्रैंक सेंसर इसका बिल्कुल 100% एक्यूरेसी पे काम कर रहा है। तो आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।